नमस्कार, आशीष मित्तल अगेन फ्रॉम आर्सन. फ्रेंड्स, द मोस्ट ब्यूटिफुल टेम्पल डिजाइंस इफ अवेलेबल एनीवेयर अक्रॉस इंडिया एंड एनीवेयर आउटसाइड इंडिया इन वुड. यू कैन लुक इन आर कैटलॉग एंड यू विल फाइंड अ लॉट ऑफ डिजाइंस विद डिफरेंट साइजेस, वैरायटी, कलर्स एंड डिजाइंस. वन यूनिट आई एम शोइंग यू नाउ. In temples, the most important thing is personalization, or a lot of people call it customization. Why? Everybody has their own space for their deities. Now, it could be bigger, it could be smaller, or it could be something like this. And the other thing is the way you pray. You are praying while standing, or you are praying while sitting, or you are praying while taking a little stool or a chair in front of it. मंदिर में पूजा करने की विधि और मंदिर का डिजाइन बहुत जरूरी है कि आपके हिसाब से बने. देखिए, देवताओं को अपने घर में स्थान देना एक बहुत बड़ी बात है, और वो स्थान अगर कुछ इस तरह से बने कि आपके दिल को संतुष्टि हो कि आपने उनको अपनी तरफ से जो हो सकता था वो आपने अपनी तरफ से ऑफर किया है, दिया है, या रिक्वेस्ट किया है कि आप आइए हमारे घर में विराजिए, तो उस डिजाइन को आपकी इच्छा के अनुसार बनाना, मेकिंग द यूनिट एज पर योर रिक्वायरमेंट, इज द मोस्ट डिफिकल्ट एंड मोस्ट चैलेंजिंग टास्क. बट वी एट आर्सन ट्राई एंड डू व्हाट इज द मोस्ट डिफिकल्ट थिंग. हम कोशिश करते हैं कि वही बना के दें जो आपको चाहिए, आपकी रिक्वायरमेंट, आपकी जरूरत के हिसाब से. अब इस मंदिर की बात करते हैं. ये है 5 feet आउटर, 30 inches फ्रंट टू बैक, और हाइट है 7.5 feet. चौकी है इसकी 24 inch, ग्राउंड से 24 inches हाई, एंड फ्रॉम हियर टू दिस पार्ट द क्लियर विजिबल एरिया इज 36 inches. दिस पार्ट इज 3 feet, एंड देन वी हैव डोम डिजाइन ऑन द टॉप. And this has got 5 domes, as you can see, a little different from the other design that has single or 3 domes or a Gopuram design. This has got 5 domes. And a step in the middle. This step is also a very interesting concept. I'll explain about it later. Now, first we'll talk about the designing part. Now, it has got 2 peacock designs on the sides, and this is a open cabinet. The peacock serve as a handle, so hold it and pull it out to both sides. Then it has 2 drawers in the middle, a pull out tray here, and 2 drawers here. The height of the platform, as I mentioned, is 2 feet from the ground, 2 feet, and this part is according to the size. If you have bigger design, this can be extended, bigger drawers, bigger size cabinets, and if you have smaller space, then accordingly it can be adjusted. Interestingly, this has got a different cutting design in the front, as you see here, and a nice elephant on both sides, 2 elephants and 2 pillars on each side on the front. And this is a little different from other units because this is open from the back and from the sides. The top design has 5 domes or shikhar or kalash, as you may call it, and a nice peacock with open feathers in the middle, with 2 peacocks looking at it. And then the bales design. Everywhere you see this unit has got so much carving and so many designs of bird figures and elephants and similar design, and a nice design from all 3 sides. The back will go to the wall, so the back is plain. Generally, such units have a curtain at the back. Back mein parda bhi lag sakta hai, jaise aap peeche chahein to sides mein aur back mein aap curtain laga sakte hain. Ab baat karte hain step part ki. Let's talk about the step part, how the step part is designed. See, everything in a temple has got a logic. हमारे धर्म में, हमारे हिंदू धर्म में
हर चीज के पीछे एक लॉजिक है, हर चीज को बहुत बहुत ही डिटेल में समझाया गया है कि उसके पीछे क्या कारण है। और अगर उसको हम अपनी वास्तविक जिंदगी में भी देखें तो बहुत ही सिंपल लॉजिक्स होते हैं जो काम करते हैं। दीज लॉजिक्स वर्क्स फॉर एवरी टेम्पल। नाउ टॉकिंग अबाउट द स्टेप पार्ट, दिस स्टेप इज डिजाइंड एज पर द डायटीज, एज पर द फिगर्स, द आइडल्स एंड द स्टैच्यूज एंड द फ्रेम्स यू हैव। नाउ हियर दिस वन इज बिगर एंड दिस वन इज स्मॉलर एंड द साइज इज गिवन बाय द क्लाइंट। दिस वन इज 4 inches, दिस गोज अराउंड 6 inches एंड द हाइट इज 2.5 एंड 4 inches अकॉर्डिंगली। सो एज अ क्लाइंट वॉन्टेड। नाउ हियर ऑन द लोअर स्टेप वट एवर यू कीप, जो भी आप यहां पर मूर्ति रख रहे हैं उनका सर इस स्टेप से ऊपर आना चाहिए। आइडल का कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल होता है, आपके देवता जो ऊपर की स्टेप पर विराजे हैं और जो नीचे हैं उनका पैर और सर एक लेवल पर नहीं होना चाहिए। सो डाइटीज दैट आर ऑन द अपर अपर स्टेप एंड द डाइटी ऑन द लोअर शेल्फ, देयर हेड एंड द टो पार्ट शुड नॉट बी एट द सेम लेवल, द हेड शुड बी हायर देन द टो लेवल। वेरी सिंपल कॉन्सेप्ट एंड वेरी लॉजिकल एज वेल, बिकॉज दैट्स हाउ द डाइटीज शुड बी प्लेस्ड। नो डाइटी इज बिग और बिगर, ऑल आर इक्वल एंड वी शुड गिव प्रॉपर स्पेस टू एवरीबॉडी। नाउ द डिजाइनिंग पार्ट इज एज अकॉर्डिंग टू द क्लाइंट्स रिक्वायरमेंट, द साइज इज एज पर द स्पेस यू हैव। जो आपके पास स्पेस है उसके अकॉर्डिंग मंदिर का डिजाइन किया जाता है। कुछ मंदिरों के डिजाइन, जैसे ये एक्सटेंडेड मंदिर है, अगर इसको हम छोटा करेंगे तो उसमें बहुत कुछ चेंज करना पड़ेगा, जिसकी वजह से शायद ये लुक ना आ पाए, तो वो हम आपको ऑन कॉल बता देते हैं। मंदिर की चौकी की हाइट, दिस हाइट हाउ हाई दिस शुड बी, दिस इज अगेन अ कॉन्सेप्ट। व्हेन यू आर स्टैंडिंग एंड प्रेइंग, सी दिस इज द नी लेवल, हियर यू सी द बेसिक लॉजिक इज डाइटी शुड बी अबव द नी लेवल इन एनी केस, एंड बेस्ट वे इज दैट शुड बी एट द चेस्ट लेवल। डाइटीज आपके चेस्ट लेवल पर अगर हो तो उससे बेटर प्लेसमेंट नहीं होती, लेकिन फिर भी इसके हिसाब से नी लेवल से ऊपर होने चाहिए। तो दिस इज हायर देन नी लेवल एंड देन वी हैव टू स्टेप्स। तो यहां पर डायटीज आने के बाद ऑलमोस्ट वो आपके चेस्ट लेवल तक आ जाएंगे। अब इसके अंदर अगर आप जमीन पर मैट बिछाकर प्रे करते हैं, जब भी आप प्रे करें जमीन से डायरेक्ट कॉन्टैक्ट ना रखिए, यू हैव अ मैट और समथिंग ऑन द ग्राउंड लाइक अ कारपेट और समथिंग, देन यू सिट एंड प्रे। इफ यू आर सिटिंग एंड प्रेइंग दिस इज अ हायर हाइट, ये हाइट ज्यादा है, आपको थोड़ा कम करना होगा, 12 इंच या 15 इंच तक की हाइट काफी सही होती है। बट इफ यू हैव ओल्डर पीपल इन योर होम, सबके घर में बुजुर्ग होते हैं, जिनकी छत्र छाया में हम बड़े हो रहे हैं उनके आशीर्वाद से, बुजुर्गों को बैठने में जमीन पर तकलीफ भी होती है और शायद बैठाना भी नहीं चाहिए, तो छोटी चौकी या लो हाइट के कुर्सी आप सामने रख सकते हैं और उस हिसाब से ये हाइट परफेक्ट है। तो आपकी कुर्सी मैक्सिमम 18 इंचेस हाइट तक की होती है सिटिंग हाइट, उससे ये ऊपर हाइट है 24 है, ये बहुत सही हाइट है अगर आप सामने बैठकर चेयर पर पूजा करना चाहें। अब बात करते हैं अनदर पार्ट, दूसरे पार्ट की, जो है इसके टॉप का पार्ट, जहां पर है कलश, शिखर या डोम्स जिसे आप कहें। दीज डोम्स अ लॉट ऑफ पीपल प्रेफर एंड लॉट ऑफ पीपल डोंट प्रेफर। तो आप अपने पंडित जी या आपके जो भी जिनसे आप अपने मंदिर के बारे में कंसल्ट कर रहे हैं, आप उनसे बात कीजिए कि वेदर यू वॉन्ट द डोम्स और नॉट, ऊपर मंदिर के आपको शिखर चाहिए या नहीं चाहिए। ये डिटैचेबल होते हैं, रिमूवल पार्ट होते हैं, तो आप ये अगर लगाना चाहें तो लगा सकते हैं और नहीं लगाना है तो ये हट भी सकते हैं। और जिस टाइम मंदिर आपका डिजाइन हो रहा है उस टाइम पे हम उसके अकॉर्डिंग इसको बना सकते हैं। अब बात करें इसके कलर की। देखिए वास्तु में और शास्त्रों में कहीं भी मंदिर के वुड की क्वालिटी, काफी लोग जैसे कहते हैं कि ये वुड अच्छी है या सिवान वुड अच्छी है या साग वुड अच्छी है, ऐसा नहीं है। वुड की क्वालिटी कहीं डिफाइन नहीं है। सिर्फ वुड कांटों वाले पेड़ की नहीं होनी चाहिए, जैसे कि बबूल का पेड़ होता है या और कोई कांटो वाला पेड़ हो, उसकी लकड़ी नहीं होनी चाहिए। और वुड में टीक वुड इज द बेस्ट वुड फॉर फर्नीचर और फॉर टेम्पल्स, एंड दिस इज इन टीक वुड एंड दिस इज द नेचुरल शेड ऑफ द यूनिट। सो यू वांट नेचुरल और डार्क कलर और वॉलनट कलर, वी हैव ऑल द कलर्स अवेलेबल दैट कैन बी डन एज पर योर रिक्वायरमेंट।
You want wind door unit, that can be done. You want closed unit, that can be done. We have made units in almost all the sizes, from 12 inches to 12 feet, from 2 feet to 8 feet, 10 feet high. And I've shown you so many videos and so many pictures, and I have almost 100 plus designs on my website. If you go to the website and have a look, there are so many designs, and we can make it as per your requirement. This one is going to Thane, Mumbai, Maharashtra. And again, the art of India, art of our city, Saharanpur. और जितनी खूबसूरती से मंदिर बनाया गया है, जितना बेहतरीन और बारीक काम इसमें है, उतनी ही मेहनत भी, और उसके अलावा सबसे जरूरी है डेडिकेशन, हमारा इसमें विश्वास कि आपको जो यूनिट मिले, जो मंदिर मिले, वो आपकी पसंद का हो। देखिए, बहुत चीजें बहुत सिंपल भी होती हैं और बहुत महत्वपूर्ण, इंपॉर्टेंट भी होती हैं। जिस टाइम आप प्रे करने जाते हैं, द मोमेंट यू आर गोइंग टू प्रे, दैट इज द मोस्ट पीसफुल टाइम ऑफ योर हार्ट एंड योर माइंड। व्हाट वी थिंक इज द टाइम यू गो टू प्रे, दैट टाइम इफ यू थिंक ऑफ अस वन सिंगल टाइम, दैट इज अ ब्लेसिंग। अगर आपके दिमाग में एक बार भी हमारे बारे में ख्याल आ जाए, तो हमारे लिए वो ब्लेसिंग है, और इसी वजह से हमारा बिजनेस ग्रो भी कर रहा है और आपका आशीर्वाद और प्यार हमें मिल रहा है पूरी दुनिया से। हमने मंदिर दुनिया के हर कोने में भेजे हैं, दुबई, ओमान, कतार, जापान, यूके, यूरोप में मोस्टली हर जगह, स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रिया एंड बेल्जियम एंड नीदरलैंड्स और ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूएस में तो ऑलमोस्ट हम हर जगह भेज चुके हैं, और गिनती नहीं है कितने मंदिर भेज चुके हैं, और इंडिया के ऑलमोस्ट हर कोने में हमने मंदिर बनाया है और भेजा है। और बेस्ट पार्ट इज पर्सनलाइज्ड, कस्टमाइज्ड, आपके हिसाब से, आपकी पसंद का, आपके पसंद के कलर्स में, विद डोर, विदाउट डोर, विद डोम्स, विदाउट डोम्स, हाई हाइट, लो हाइट, बिग टेम्पल्स, एवरी साइज, एवरी डिजाइन वी हैव मेड एंड सेंट आउट एवरीवेयर। इतना प्यार और इतना आशीर्वाद हमें सबका मिल रहा है, हम चाहेंगे कि आप थोड़ा सा हमें बताएं, अगर हमारे काम में कुछ कमी आपको महसूस होती है, हमारी वीडियोस में, हमारे बताने के तरीके में, या किसी भी चीज़ में आपको लगता है कि हमें इम्प्रूव करना है, जो बहुत ज़रूरी है, इम्प्रूव हमेशा करना चाहिए, तो हमें बताइए, हम कोशिश करेंगे उसे करने की। एंड हाउ यू लाइक द यूनिट, आर आर्ट, आर लोकल आर्ट, लोकल टैलेंट इज विजिबल हियर। Thank you so much. Thank you so much for watching, and your comments are most awaited. Thank you so much.